तो चलिए दोस्तों, फिर से आ गया और एक नया वीडियो में। आज दिखाने वाला हूँ ये 250 का जो कीबोर्ड आता है उसका परफॉर्मेंस कैसा है। आदत में ये क्या बहुत अच्छा है और बहुत ही बेकार है। तो पहले बता देते एक मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, देख ही सकते हो। ये नॉट ए चाइना प्रोडक्ट, तो बहुत बढ़िया बात। तो ये है कीबोर्ड, देखो 250 का कीबोर्ड है तो उसके हिसाब से बात होगा। तो चलिए, ये रहा हमारा कीबोर्ड। सबसे पहले दिखा देते हैं यहाँ में केबल। तो केबल भी ठीक है, 1 साल की वारंटी भी है। फिलहाल वारंटी का क्या ही ज़रूरत है। तो देख सकते हो केबल, देख सकते हो बहुत बढ़िया तो नहीं है बट ठीक है। ज़्यादा राउट मत करो वरना काट जाएगा। ऐसा यहाँ पर मिलते हैं पोर्ट वगैरह सब एक ही है। और यहाँ में और एक मज़ेदार बात है, आपको हाइट एडजस्टमेंट के लिए मिल जाते हैं। तो ठीक है, आप टाइपिंग की बात करता हूँ जो सबसे मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ में आपको कोई बैकलेट और चिकलेट कुछ भी नहीं मिलता, बस नॉर्मली एक्सपेक्ट कर सकते हो। बट नॉइज बहुत ज़्यादा होता है, आप देख सकते हो। नॉर्मल स्विच भी बहुत ज़्यादा नॉइज करते हैं। तो अब जब कीबोर्ड की तरफ देख के टाइप करोगे तो तब आपका बहुत दिक्कत होगा। और आप टच टाइपिंग करते हो तो और भी ज़्यादा दिक्कत होगा। क्या मैं इस तरफ से स्विच रखते हो, हाँ, तो अब जब ए प्रेस करोगे, इधर में सेमी कॉलन और एल प्रेस करोगे तो आपको दिक्कत होगा, क्योंकि यहाँ पे लॉन्ग प्रेस और ज़्यादा प्रेस करने पड़ते हैं एक चिकलेट कीबोर्ड की से। तो आप नॉर्मल काम करने चाहते हो तो कीबोर्ड ठीक है, बट गेमिंग, टाइपिंग और प्रोडक्टिविटी टास्क करते हो तो ये एकदम बेकार है। और ठीक है, इस कीबोर्ड की मतलब से मैं पर मिनट में 95 हाईएस्ट ले जा पाया, जहाँ मैं मेरा लैपटॉप की चिकलेट कीबोर्ड से ये और भी ज़्यादा कर सकता है, 110 इतना तक जा सकता हो। तो आप इस कीबोर्ड को, इतना भी ख़राब नहीं है पर ठीक है, नॉर्मल यूजेस, फास्ट टाइम टाइपिंग करना और नॉर्मल कोई काम करना है तो 250 के हिसाब से बढ़िया है। और यहाँ पर देख ही सकते हो हाइट एडजस्ट किया जा सकता है, जो भी एक अच्छा बात है। टाइपिंग एक्सपीरियंस उतना भी बढ़िया नहीं है। बाकी इस कीबोर्ड में बाकी सारी चीज़ ठीक ही है, 1 साल की वारंटी है। और ऑनलाइन साइड में ये 250, 200, 220 ऐसे प्राइस में ही मिल जाते हैं। तो थोड़ा देख लेना, ऑफ़र रहे तो आपको आराम से मिल जाएगा। बाकी सब कुछ है, 144 की ही है, एक भी की मिस नहीं है। बाकी सब यहाँ में कैप लॉक, नाम पैड, ये सारे का आपको बटन, लाइट सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ में सारे सिंबल सब कुछ है, आपको फुल मिल जाते हैं। बाकी तो सब कुछ सही है। तो एट द एंड बताना चाहते हो भाई, नया चैनल है, अच्छा लगता है तो लाइक सब्सक्राइब कर दो।